बच्चों को या फिर किसी बड़ों को अगर खांसी हो जाती है तो उसमें आराम दिलाने के लिए आप उनको स्टीम ज़रूर से दें। मार्केट में आपको बहुत ही कम प्राइस में स्टीमर मिल जाएंगे। आप सिंपल प्लेन पानी का भी स्टीम दे सकते हैं, या फिर अगर उस पानी में आप थोड़ा बहुत 1-2 बूंद अगर नीलगिरी का तेल ऐड करते हैं तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। स्टीम देने से क्या होगा कि गले में या फिर चेस्ट में जो म्यूकस जमा हुआ होता है वो पिघल जाता है, बाद में फिर वो पेट में चला जाएगा और फिर पॉटी के रास्ते बाहर आ जाएगा। तो खांसी में स्टीम बहुत ही इफेक्टिव होती है। थैंक यू, बाय बाय।